दूसरे गांव जाने के लिए राइस्टार अपने हेलीकॉप्टर में बैठकर अपने गांव से उड़ान भरता है। राइस्टार तेजी से जा रहा ही होता है कि तभी हेलीकॉप्टर में अचानक से आग लगती है। वह हेलीकॉप्टर सीधा एक अनजान से गांव में जाकर क्रैश हो जाता है। राइस्टार तो बच गया, पर उसका हेलीकॉप्टर तहस नहस हो गया था। राइस्टार ये गांव में पहली बार आया था। तभी 7 बज जाती है। धीरे धीरे अंधेरा हो रहा था। चौंकाने वाली बात यह थी कि चारों तरफ काऊ काऊ की आवाज आ रही थी। यह आवाज सुनकर लोगों के बीच अफरा तफरी मच जाती है। लोग अपने अपने घर के अंदर जा रहे थे। चेहरे पर अलग ही चिंता थी और उनके बदन थर थर कांप रहे थे। राइस्टार गांव में थोड़ा और घुस जाता है। राइस्टार को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी ऊपर से